हाँ तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि टेंडम किस प्रकार काम करता है। ये बहुत ही सॉफ्ट चलता है और इसमें दोनों तरफ हुक दे रखे होते हैं, जिनको प्रेस करने पर ये बाहर निकल आता है। ये इसमें इस तरीके से इनको प्रेस करना पड़ता है और दोनों हाथों से प्रेस कर कर ये खींचना होता है, तब ये स्मूथली बाहर आ जाता है। और फिर इसे इसी प्रकार रख दिया जाता है और आगे लगाना होता है, लगाकर ये बिल्कुल फिट लग जाता है। प्लीज़ सब्सक्राइब।